स्वागत है आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज हम लोग अपनी गाय और बछड़ी चुगवाने के लिए लाए हैं। यहाँ इस जगह पे यह पार्क करता है हमारा, जहाँ पर हम क्रिकेट खेलते हैं। गाइस अब से इस चैनल पे ऐसे ब्लॉग आते रहेंगे। तो गाइस ये हमारी गाय है जिन्हें हम यहाँ चुगवाने के लिए लाए हैं, और ये हमारी बछड़ी है। गाइस देख सकते हैं ये है हमारा पार्क कत्ता। वहाँ खेलते हैं हम, वो सामने जो आपको गेट गिरा हुआ दिख रहा होगा, वहाँ पर हम लोग खेलते हैं। गाइस जो भी स्ट्रीम पे रहे हो, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना भाई, और ऐसी वीडियो आती रहेगी। आज के लिए इतना ही।